घूमने गए पहाड़ों पर, लेकिन यार दिक्कत हो गई, मतलब सांस लेने में दिक्कत होने लगी थी बहुत, तो वापस आना पड़ा हमें। अरे भाई वो एल्टीट्यूड सिकनेस की वजह से होता है। जब तुम कभी पहाड़ों पे या ऊंचाई पे जब जाते हो तो तुम्हारे वहाँ पे ऑक्सीजन की अवेलेबिलिटी ज़्यादा नहीं होती, इसकी वजह से तुम्हें सांस लेने में दिक्कत होती है। इससे बहुत सारी दिक्कत हो सकते हैं, नोसिया, शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथिंग। एक्सरसाइज नहीं कर पाते हो तुम, लेकिन ठीक हो जाता है 2 दिन के बाद। हमारी बॉडी अडेप्ट करती है और सब कुछ बिल्कुल ठीक हो जाने लग जाता है। ठीक है, बात समझ में आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें।